कल पता चला था, न्यूज़ देख रहा था मैं, इतना पानी आ गया यार पंजाब में, कश्मीर में 10,000 गांव डूब गए बेचारे। बॉडी सिहर जाता है ये सुन के कि यार 20 साल 30 साल 40 साल लोग लगा के अपना घर बनाते हैं, फैमिली बसाते हैं, और वो एक दिन में जल जाता है चीज़ें।